हेलो फ्रेंड्स, आज बात करते हैं फाइकस के बारे में। ये प्लांट मैंने 6 महीने पहले लगाया था। फाइकस का बोनसाई भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे वेल्डन सॉइल में लगाएं और आप इसकी बार बार रिपोर्टिंग ना करें और ज़्यादा प्रूनिंग भी ना करें, साल भर में एक बार ही करें। और वेल्डन सॉइल में लगाएं। आप जब भी पानी दें तो मिट्टी आप इसकी ज़रूर चेक कर लें। ओवर वाटरिंग ना करें बिल्कुल भी। पत्तियों पे भी आप इनमें शावर ज़रूर करें। इनकी पत्तियां भी बहुत खूबसूरत लगती हैं। आप इसे गार्डन में बाहर भी लगा सकते हैं, पॉट में भी लगा सकते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। आप इसे कटिंग से ईजिली ग्रो कर सकते हैं।